नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल बिग अनबॉक्सिंग के अंदर। होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छा होना भी चाहिए। आज मैं आपके लिए ले आया हूं एलजी का साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर 675 लीटर का, 675 लीटर्स का। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो के अंदर हम प्रोडक्ट के प्राइस रेंज की, प्रोडक्ट के क्वालिटी की और प्रोडक्ट के फीचर्स की बात करेंगे। आइए प्रोडक्ट को अब हम करीब से देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आप रेफ्रिजरेटर का फ्रंट से लुक देख रहे हैं। जो ब्लैक कलर है, ऊपर से लेकर नीचे तक रेफ्रिजरेटर का जो फ्रंट गेट है, फ्रंट डोर के ऊपर आपको ग्लास से जो बिल्ट इन है, जो इसकी क्वालिटी है बहुत ही मजबूत है और जो लुक्स है बहुत ही अच्छे लुक्स है। चलिए अब रेफ्रिजरेटर को फ्रंट लुक देखते हैं। यहाँ ऊपर की साइड एलजी ने अपनी ब्रांडिंग की हुई है। उसके बाद आप देख रहे हैं इन्वर्टर लीनियर कंप्रेसर, 10 ईयर्स की वारंटी है। लीनियर का जो कंप्रेसर है वो आपको इस रेफ्रिजरेटर के अंदर मिल जाएगा। जो 10 साल की वारंटी है, एक अच्छा खासा लंबा पीरियड है, तो 10 साल की आपको वारंटी मिल जाएगी इस रेफ्रिजरेटर के अंदर। ये नीचे को स्टिकर है एफिशिएंट एनर्जी सेविंग विद इन्वर्टर लीनियर कंप्रेसर। जो इन्वर्टर लीनियर कंप्रेसर की टेक्नोलॉजी की वजह से जो एनर्जी सेविंग रहेगा, आपकी बिजली की बचत होगी और जो नॉइज है वो भी बहुत कम होगा। तो सपोज कीजिए आपके रूम के साथ में ही ये रेफ्रिजरेटर रखा हुआ है और रात को अगर आप सो रहे हो तो आपको नॉइज से डिस्टर्बेंस नहीं होगी। जो नॉइज है वो बहुत ही लेस होगी इस रेफ्रिजरेटर की। ऑप्टिमल टेम्परेचर कंट्रोल का भी ऑप्शन है। रेफ्रिजरेटर के दूसरे डोर पे यहाँ कंट्रोल पैनल है। आप रेफ्रिजरेटर को यहाँ बाहर से कंट्रोल कर सकते हैं। आपको यहाँ पे थिंक ऐप का ऑप्शन मिल जाएगा। अपने स्मार्टफोन के अंदर थिंक ऐप डाउनलोड करके आप वाईफाई के थ्रू इस रेफ्रिजरेटर को अपने फोन से भी कंट्रोल कर सकते हैं। थिंक ऐप से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ फ्रिज का ऑप्शन है, आप फ्रिज के टेम्परेचर को बाहर से कंट्रोल कीजिए। फ्रीजर का ऑप्शन है, वाईफाई का ऑप्शन है, एक्सप्रेस फ्रीज का ऑप्शन है, लॉक का ऑप्शन है, एक्स्ट्रा फंक्शन होल्ड फॉर 3 सेकेंड। तो 3 सेकेंड आप होल्ड करेंगे तो एक्स्ट्रा फंक्शन है वो भी ओपन हो जाएंगे। शुरू में आपको रेफ्रिजरेटर का डोर देखकर लगा होगा कि ये बिल्कुल सिंपल डोर है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस बड़े डोर के अंदर भी एक मिनी डोर है, उसको आप ओपन करेंगे तो ये सेक्शन ओपन हो जाएगा। इसके अंदर आप कुछ अल्कोहल या फिर आप सॉफ्ट ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक या जूस, ऐसा स्टफ आप यहाँ रखिए। एंड अगर आपको रेफ्रिजरेटर ओपन नहीं करना है तो इस डोर को आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं पुश बटन से। यहाँ एक पुश बटन है, उसको पुश करेंगे तो ये डोर ओपन हो जाएगा। एंड इसको आप ओपन कर सकते हैं। यहाँ आपका जो भी स्टफ, सॉफ्ट ड्रिंक या जो कोल्ड ड्रिंक है, आपकी जूस है, वो आपका यहाँ रखा होगा तो आप इसको डायरेक्टली यहाँ से ले सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं आप इसको। और जो नीचे जो फ्लैप है वो डाउन हो जाएगा डोर का, वो एज ए स्टैंड भी काम करेगा, तो वहां आप इसको रख भी सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा और बेहतरीन ऑप्शन हमें एलजी की तरफ से मिल रहा है। तो अब चलते हैं रेफ्रिजरेटर के फ्रीज वाले पार्ट की तरफ। और यहाँ ऊपर आपको डोर कूलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जो डोर की साइड में जो भी सेक्शन है उसको 35% फास्टर कूलिंग मिल जाएगी। तो डोर की साइड में जो भी स्टफ रखा होगा वो बिल्कुल चिल्ड और फ्रेश रहेगा। उसके बाद आप फ्रंट में देख रहे हैं मल्टी एयर फ्लो का ऑप्शन है। जो हर सेक्शन में आपको एयर फ्लो का ऑप्शन मिलने वाला है, ताजगी है वो बनी रहेगी। साइड में जो लॉन्ग लाइट्स हैं उसकी वजह से जो पूरा रेफ्रिजरेटर के अंदर, नाइट के अंदर भी आपको जो हर पार्ट में, हर कोने में रेफ्रिजरेटर के अंदर लाइट पहुंच जाएगी। और आपको 4 जो टफन ग्लास की रैक्स मिल रही हैं यहाँ पर। और हाइजीन फ्रेश का भी ऑप्शन है एलजी की तरफ से। 4 से 5 सेंसर वो हाइजीन फ्रेश के यहाँ लगाए हुए हैं, तो उससे स्मेल नहीं आती है और जो खाने वाली चीजों के अंदर ताजगी है वो बनी रहती है। और इन लॉन्ग लाइट की वजह से आप रात को डार्क में भी इजीली जो रेफ्रिजरेटर के अंदर जो भी स्टफ आपका रखा हुआ है, एक एक स्टफ आप इजीली देख पाएंगे, विजिबल होगा वो आपको। तो ये भी एक अच्छा जो लॉन्ग लाइट का ऑप्शन है वो मिल रहा है। उसके बाद जो टफन ग्लास की रैक्स हैं वो एडजस्टेबल है। आप उनको अपने हिसाब से टफन ग्लास की रैक्स को एडजस्ट कर सकते हैं। जो लेवल आपको चाहिए, जितना स्पेस आपको चाहिए जिस भी सेक्शन के अंदर, तो आप उनको एडजस्ट कर सकते हैं एडजस्ट लेवल की हेल्प से। और ये जो टफन ग्लास की रैक्स है वो बहुत ही मजबूत रहती है। अच्छा खासा हैवी लोड और हैवी स्टफ ये सहन कर लेती है। नीचे की साइड में यहाँ फ्रेश जोन है, फ्रूट एंड वेजिटेबल जोन है। यहाँ आपको 2 बॉक्स मिल जाएंगे। फर्स्ट वाले बॉक्स के अंदर आप नॉर्मली फ्रूट एंड वेजिटेबल रख सकते हैं। जो सेकंड बॉक्स है वो है मॉइस्ट बैलेंस क्रिस्पर फ्रूट एंड वेजिटेबल। आपको अगर लगता है कि ये फ्रूट और ये वेजिटेबल के अंदर मॉइस्चर ज्यादा है तो आप इसको नीचे वाले बॉक्स में रखिए। जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा वो इस बॉक्स के अपर वाली साइड पे आ जाएगा। उसके बाद में आप क्लीन कर सकते हैं। ये 2 बॉक्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। चाहे तो आप इनको अलग अलग वेजिटेबल फ्रूट्स के लिए यूज कीजिए या फिर आप इनको एक साथ भी यूज कर सकते हैं। तो ये अच्छा खासा आपको यहाँ स्पेस मिल जाएगा वेजिटेबल और फ्रूट के लिए भी। एंड उसके बाद रेफ्रिजरेटर की डोर की साइड में आपको जो टफन ग्लास के रैक्स हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएंगी। एंड ये जो रैक है काफी बड़ी है, काफी जो आप इसके अंदर 2 लीटर की बोतल भी आप रख सकते हैं। ये सेक्शन आपको मैंने शुरू में दिखाया था। आप चाहें तो इसको अंदर से डायरेक्टली यूज कर सकते हैं या आप चाहें तो इसको बाहर से भी यूज कर सकते हैं अगर आपको रेफ्रिजरेटर ओपन करने की जरूरत नहीं हो तो। आपको यहाँ डोर की साइड में 4 जो टफन ग्लास की रैक्स हैं वो आपको
मिल जाएंगी। और ऊपर वाली रैक है वो है डेयरी कॉर्नर, आप यहाँ मिल्क या चीज जैसा स्टफ रखिए। सो उसके बाद आइए रेफ्रिजरेटर का फ्रीजर वाला सेक्शन देखते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ भी आपको एयर फ्लो का ऑप्शन मिल जाएगा। दैट मीन्स जो हर सेक्शन में कुछ भी जो फ्रोजन फूड होगा या जो भी आप फ्रोजन आइटम्स जो जार के अंदर आप रखेंगे उसके अंदर ताजगी है वो बने रहने वाली है। यहाँ भी आपको लॉन्ग लाइट्स मिल रही है। जरूरी नहीं है कि आप फ्रीजर को सिर्फ आइस के लिए या फिर कुछ जो फ्रोजन आइटम्स होते हैं उन्हीं के लिए ही यूज करें, आप फ्रोजन मीट या फिर फ्रोजन फूड के लिए ही यूज करें। मैं आपको अभी एक चार्ट शो कर देता हूं, उसके अंदर लिखा हुआ है कि फ्रीज के अंदर या फिर फ्रीजर के अंदर आप कितने सारे बहुत अलग अलग तरह तरह के आइटम्स जो आप स्टोर कर सकते हैं। तो इन आइटम्स को आप जार के अंदर, जो कांच का जार होता है उसके अंदर भी आप स्टोर कर सकते हैं या अलग से बॉक्सेस के अंदर भी आप स्टोर कर सकते हैं। तो अभी आप ये चार्ट देख रहे हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बहुत सारे अलग अलग आइटम्स हैं जो आप फ्रीज या फ्रीजर के अंदर अलग से स्टोर कर सकते हैं, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। सो यहाँ फ्रीजर के अंदर आपको टफन ग्लास की रैक्स मिल जाएंगी जो अच्छा खासा हैवी लोड सहन कर सकती है। आपको लॉन्ग लाइट्स मिल जाएंगी जो डार्क के अंदर रात को भी आप जो एक एक स्टफ है जो ऊपर से लेकर नीचे तक आप जहां भी स्टफ रखेंगे, जो भी जो फूड वाला आइटम होगा वो आपको इजीली शो हो जाएगा। तो ये लॉन्ग लाइट्स है वो बहुत हेल्पफुल रहती है। एंड देन चार जो है वो टफन ग्लास की रैक्स हैं, एडजस्टेबल है, आप इनको अपने हिसाब से जो लेवल है इनका एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हर सेक्शन के अंदर, हर टफन ग्लास के सेक्शन के अंदर आपको एयर फ्लो का ऑप्शन मिल जाएगा, तो हर सेक्शन में जो ताजगी है, जो फ्रेशनेस है वो बनी रहेगी। और फिर यहाँ नीचे की तरफ फ्रीजिंग जोन है, 2 बॉक्सेस आपको टफन ग्लास से बने हुए मिल रहे हैं, ट्रांसपेरेंट है, आप देख सकते हैं इजीली अंदर की साइड। तो आप चाहें तो ये फिश एंड मीट के लिए भी यूज कर सकते हैं या फिर आप कुछ फ्रोजन फूड अलग से रख सकते हैं। सो 2 बॉक्सेस हैं, आप चाहें तो इसके एक के अंदर आप वेज स्टोर कर सकते हैं, एक के अंदर आप नॉन वेज अलग से स्टोर कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाएगा कि आप चीजें हैं जो अलग अलग स्टोर कर सकते हैं। और जो स्पेस है फ्रीजर के अंदर वो भी आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाएगा। उसके बाद हम फ्रीजर के डोर की साइड देख रहे हैं, तो यहाँ रैक्स है टफन ग्लास से बनी हुई, ये भी रैक्स है। सो आपको यहाँ 2 रैक्स नीचे की साइड मिल जाएगी। उसके बाद आइस मेकर वाली मशीन है, उसके ऊपर एक रैक और मिल जाएगी। सो यहाँ आप देख रहे हैं कि आइस क्यूब्स की जो ट्रे है अंदर की साइड, आप इसके अंदर पानी डालिए एंड जो आइस क्यूब है वो नीचे वाली जो टफन ग्लास की ट्रे है इसके अंदर आइस क्यूब्स आ जाएंगे। सो आप आइस क्यूब को इजीली कंज्यूम कर सकते हैं। ये एक अच्छा ऑप्शन आपको आइस मेकर का मिल जाएगा। एंड टोटल जो है आपको फ्रीजर के डोर की साइड में आपको 4 रैक्स मिल जाएंगी और एक आइस मेकर अलग से मिल जाएगा। सो ये जो फ्रीजर का है वो स्पेस बहुत ही बड़ा स्पेस है, अच्छा खासा स्पेस आपको मिल रहा है, बहुत सारी चीजें आप यहाँ स्टोर कर सकते हैं। सो यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर की साइड रेफ्रिजरेटर के यहाँ ऊपर की साइड आपको स्मार्ट डायग्नोसिस का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन से क्या होता है, अगर आपके प्रोडक्ट के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आ गई है तो यहाँ से एक बीप साउंड होगी, आप कस्टमर केयर को कॉल करेंगे और ये बीप साउंड आप अगर उनको सुनवाएंगे तो आप इजीली वो आपको बता देंगे कि आपके प्रोडक्ट के अंदर कौन से पार्ट में कहाँ प्रॉब्लम फेस हो रही है या प्रोडक्ट के कौन से सेंसर में प्रॉब्लम है। सो ऑलमोस्ट 50 to 60% प्रॉब्लम आपके घर बैठे ही सॉल्व हो जाएगी इजीली। सो ये एक स्मार्ट डायग्नोसिस का ऑप्शन है, ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन एलजी की तरफ से दिया गया है। तो दोस्तों जो प्रोडक्ट का वॉक अराउंड है, जो प्रोडक्ट की वीडियो है, होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यार वीडियो जरूर लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट के हम प्राइस रेंज की। सो जो इसकी प्राइस रेंज है वो है 1,08,000 रुपीज। जैसे मैं आपको हमेशा की तरह कहता हूं, अगर आपको इससे कॉस्टली मिले तो आपको नहीं लेना, अगर आपको इससे सस्ता मिले तो आप इस प्रोडक्ट को एज ए ऑफर भी ले सकते हैं। सो आपको इस प्रोडक्ट के रिलेटेड कैसी भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इन कॉन्टैक्ट डिटेल पर जा सकते हैं। अगर आपको ऑल ओवर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के रिलेटेड कैसी भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो ये मेरा इंस्टा हैंडल है, वहां जाकर आप मुझे डीएम भी कर सकते हैं या फिर आप मुझे कमेंट ब्लॉक कर सकते हैं। मैं आपको ज्यादा से ज्यादा रिप्लाई देने की कोशिश करता रहूंगा। सो होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यार अच्छी लगी तो वीडियो जरूर लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बिग अनबॉक्सिंग पर यूं ही जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।